दोस्तों, ये गाड़ी लोड हो रही है यहाँ पे अभी। तो गाड़ी लोड दिखाता हूँ तुम्हें। ये अपनी क्रेन मशीन है, तो ये लोड कर रही है। ये अपनी गाड़ी है RK11 GC 8096। ये देखो, ये लोड हो रही है, यानी गिट्टी भर रही है इस गाड़ी में। अब यहाँ से जाएगी ये हाथरस, ग्वालियर टू हाथरस। ये ग्वालियर बाईपास हाईवे से क्रेशर है यहाँ पे गिट्टी का। तो किसी भाई को अगर गिट्टी लेना हो तो यहाँ संपर्क करें और गिट्टी ले सकते हो अपने। बहुत अच्छा दाम में मिलता है, तो अच्छी गिट्टी भी मिलती है। ये देखो, पूरा नज़ारा दिख रहा है यहाँ से। अभी गाड़ी लोड हो रही है। जब गाड़ी लोड हो जाएगी, कांटा होगा, कांटा होने के बाद सीधी जाएगी हाथरस। ये हमारे उस्ताद जी बैठे हैं गाड़ी में। ये देख रहे हैं कि कैसा माल भरा जा रहा है इसमें, कैसा नहीं भरा जा रहा है। ये डस्ट का टापू लगा हुआ है। बहुत बड़ा क्रेशर है, छोटा मोटा नहीं है। तो उस्ताद जी गाड़ी अभी कहाँ पे जाएगी ये लोड होके? हाथरस। सीधा हाथरस जाएगी। रास्ते में रुकना है कि नहीं रुकना है? खाना खाना है। अच्छा, खाना खाना है। नहा धोना है। मतलब भूख लग रही है अभी। नहा के खाना खा के दोस्तों सीधा हाथरस से गाड़ी जाएगी। रात का सफ़र है पूरा, कोई टेंशन नहीं है। सभी वीडियो में बने रहना और लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करोगे जब भी हम आगे बढ़ेंगे। आपका सपोर्ट चाहिए पूरा। तो गाड़ी भर के आ चुकी है हाईवे पर। ये अपना हवाई गाड़ी भरी हुई है और ये चला रहे हैं अपने उस्ताद जी गाड़ी। ये देखो क्या बोल रहे हैं, पता है इशारा क्या कर रहे हैं कि लाइक करो, लाइक करना जरूरी है यार। देखो भाई कैसे ओवरटेक कर रहा है, देखो सामने ओवरटेक कर रहा है। मेरे को ये नहीं पता है कि गाड़ी भरी हुई है, ओवरलोड गाड़ी है। अगर किसी भाइयों को गाड़ी सीखना हो तो हमारे चैनल पे बने रहिए। ये देखो गलती हमारी है, हम रॉन्ग साइड जा रहे हैं क्योंकि हमें अभी कहीं कट नहीं मिल रहा है। ये अच्छा नज़ारा है यार भाई। अभी भाई भूख लग रही है यार, कहीं आगे चलते हैं, देखते हैं। खाना तो अभी नहीं खाने का है, नाश्ता करेंगे कहीं। अभी उस्ताद जी को बोलना पड़ेगा कि नाश्ता कराएं। तो भाई गाड़ियाँ जा रही हैं लाइन से लगी हुई हैं सब भाई, सब गाड़ी के लाइन से लगी हुई है। ये नहीं दे रहा है भाई, ये दे ही नहीं रहा है। मैं बोल रहा हूँ इससे कि टिपर मारते पर कोई टिपर ही नहीं दे रहा है। ये नहीं देगा भाई। ये भाई सारा ग्वालियर है इधर। ये ग्वालियर बाईपास है। पार करके बस ऐसे पार करके, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा 2 बिस्कुट और 100 ग्राम नमकीन लेके खाएंगे। अभी कुछ नहीं है, अभी गाड़ी में कचरा पड़ा हुआ है, कहीं रुकेंगे, साफ़ सफाई करेंगे। मुरैना टोल टैक्स पे आ चुके हैं अभी। तो यहाँ पे बहुत जाम लगा हुआ है। ये देखना कितनी गाड़ी खड़ी हुई है, बहुत जाम है यार। पता नहीं टोल टैक्स वाले सही ढंग से काम नहीं कर रहे क्या। जल्दी जल्दी गाड़ियों को निकाल रहे हैं। ये गाड़ी सामने खड़ी हुई है, कम से कम आधा घंटा हो गया खड़े खड़े यहाँ पे। जाम नहीं खुल पा रहा है। चल रहे हैं धीरे धीरे, लाइन में लगी हुई है हमारी गाड़ी भी। अभी अंदर हो रहे हैं। ये मुरैना का टोल टैक्स, टोल पे लग गई गाड़ी। अभी टोल टैक्स कटेगा। कितने का है उस्ताद जी यहाँ पे टोल टैक्स? 1100 रुपये का टोल टैक्स है भाई। मुरैना टोल टैक्स 1100 रुपये का है। अभी देखो खुल चुका है। 1100 रुपये से खुला है भाई। ये मन समझना कि मतलब फ्री में खुल गया। अभी भी स्टॉप दिखा रहा है, स्टॉप दिखा रहा है भाई मेरे। ये देखो खुल गया, वो लग गया है। 1100 रुपये का फंडा है ये।
अभी हमारे ताई का डल गया गियर, गाड़ी चलती है आगे। ये देखो ये बहुत सारे लगे हुए हैं। कार वाला निकल गया भाई। ये देखो भाई तो सप्लाई खत्म हो गया। बंटी प्रसाद वाले से भाई सभी प्रसाद ले, और ये देवप्री बाबा का प्रसाद है। प्रसाद ले रहे हैं अभी। ये भाई ने प्रसाद दे दिया है हमको। ये बंटी भाई का प्रसाद है। चलो ये देवप्री बाबा पे तो प्रसाद लेके चल दिए। अभी मिलेगा भाई चंबल, अभी चंबल और दिखाएंगे। ये कितनी सारी दुकान लगी हुई हैं देवप्री बाबा पे। सभी ड्राइवर भाई यहाँ से प्रसाद लेके ही जाते हैं, कोई बिना प्रसाद के नहीं गुजरता। दोस्तों हम होटल पे आ चुके हैं, अब खाएंगे खाना। ये खाना चल रहा है, ठीक है। ये खाना लगवाया है, अभी सब्जी और सलाद आया है, रोटी नहीं आई है। सब्जी है अपनी मिक्स वेज। ये बैठा हुआ है, ये भी ड्राइवर है, पता नहीं ये कब आ गया था हमसे पहले। भाई इसका ही हाथ है हमारे पीछे, हैं सपोर्ट फुल कर रहा है भाई। आज का ब्लॉग हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, हमारा ब्लॉग यहीं पे समाप्त होता है। कल का ब्लॉग देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और तैयार रहिएगा हमारे दूसरा चैनल ब्लॉग देखने के लिए। ये होटल है, देख लीजिए लाइव लोकेशन, कार बकचौली। नया नया होटल है, बहुत सुपर शानदार होटल है। इस होटल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें सभी लोग।